हेलो गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मैथिली माय यूट्यूब चैनल फार्मा ट्रिक्स इन्फो में आपका स्वागत करता हूं। जैसे कि आप देखते हो स्क्रीन पे कि आज हम ड्राई कफ क्या होता है, उसके लिए कौन सा मेडिसिन यूज़ करना बेटर रहेगा, उसके बारे में हम जानकारी लेंगे। जैसे आप स्क्रीन पे देखते हो कि व्हाट इज़ ड्राई कफ, तो चलो हम उसको डिटेल में पढ़ते हैं। कफ इज़ रिफ्लेक्स एक्शंस दैट क्लियर्स योर एयरवेज और इरिटेंट्स एंड म्यूकस। क्या होता है, कफ की एक रिफ्लेक्स रिएक्शन होती है दैट क्लियर योर एयरवेज। अंदर की जो एयरवेज होती है अपनी, उसको हम एयरवेज जो बोलते हैं, ओके। इरिटेंट होती है और म्यूकस को भी वही कर देता है। देयर आर टू टाइप्स ऑफ कफ, प्रोडक्टिव और नॉन प्रोडक्टिव। प्रोडक्टिव कफ क्या होता है देखिए पहले। ये प्रोडक्टिव कफ प्रोड्यूसेस फ्लेगम और म्यूकस। प्रोडक्टिव होगा तो ओके, क्लियरिंग इट फ्रॉम दी लंग्स। और नॉन प्रोडक्टिव कफ क्या होता है, ये नॉन प्रोडक्टिव कफ आल्सो नोन एज ड्राई कफ डजंट प्रोडक्ट फ्लेगम और म्यूकस। अगर देखा जाए तो देखिए, प्रोडक्टिव कफ को हम वेट कफ भी बोलते हैं। देयर आर टू टाइप्स, प्रोडक्टिव यानी कि वेट कफ और नॉन प्रोडक्टिव यानी कि ड्राई कफ। अब ये प्रोडक्टिव कफ या वेट कफ प्रोड्यूसेस फ्लेगम और म्यूकस। जैसे हम बोलते हैं ना, अंदर से थोड़ा ये म्यूकस जैसा बाहर आ जाना, ओके, उसको हम क्या बोलते हैं, वेट कफ। और क्लियरिंग इट फ्रॉम द लंग्स, और वो क्या, लंग्स क्लियरिंग इट फ्रॉम द लंग्स से वो हो जाता है। और लंग्स कभी कभी क्या है, बहुत ज़्यादा मात्रा में लंग को ब्लॉक कर देता है। और उसकी अपोजिट देखा जाए तो नॉन प्रोडक्टिव कफ यानी कि वो क्या है, म्यूकस क्रिएट नहीं करता, ओके, आल्सो नोन एज ड्राई कफ और डज नॉट प्रोड्यूस फ्लेगम और म्यूकस। समझिए ये दोनों में डिफरेंस क्या है, वेट और ड्राई में आप डिफरेंस क्या है वो समझ में आया होगा। उसके मेनी थिंग्स फ्रॉम एलर्जीज टू एसिड रिफ्लक्स कैन कॉज ड्राई कफ। अभी ड्राई कफ होता क्यों है, देखिए ड्राई कफ क्या है, बहुत सारे एलर्जीज यानी कि धूल मिट्टी, कभी कभी अपना सीज़न चेंज हो जाना, बहुत सारी उसके कारण है, रीजन से। इन सम केसेस देयर इज एन ऑब्वियस कॉज। और कभी कभी क्या है, एक स्पेशल रीज़न भी हम बोल नहीं सकते रिगार्डलेस ऑफ द कॉज, ओके। ऑनगोइंग ड्राई कफ कैन सीरियसली इम्पैक्ट योर डे टू डे लाइफ, स्पेशली इफ इज वर्स्ट एट नाइट। अभी कॉमन कॉजेस क्या होते हैं, ये देखिए कुछ कॉमन कॉजेज होते हैं, जैसे कि अस्थमा कंडीशन इन विच एयरवेज स्वेल एंड बिकम नैरो। ज़्यादा हम ये नहीं जाएंगे। अदर सिम्टम्स ऑफ अस्थमा कैन इंक्लूड, ओके, थोड़ा अलग दिए, गैस्ट्रोफेजिंग रिफ्लक्स डिसीज। तो हम उस ज़्यादा हम डिटेल में ही जाएंगे, थोड़ा अगली वीडियो हम थोड़ा डिटेल में जाएंगे। खाली उसके रीजंस क्या होते हैं ये देखते हैं। एक अस्थमा हो गया, उसके बाद क्या है, पोस्टनेजल रिफ्लक्स दे, एक्स्ट्रा म्यूकस डीपिंग डाउन योर थ्रोट से एक्स्ट्रा म्यूकस आ जाना, रनिनोज, अलग अलग वायरल इन्फेक्शन, अपर रेस्पिरेटरी URI, अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, एलर्जीज, ड्राई कप, ये अलग अलग अभी ये तो कोविड की वजह से। इन्वायरमेंटल इरिटेंट्स, मोल्ड, पोलन, डस्ट, ओके। इन्वायरमेंटल कंडीशन के हिसाब से कभी कभी क्या होता है, देखिए, मेनी थिंग्स इन द एयर कैन इरिटेट योर एयरवेज इंक्लूडिंग स्मोक, पोल्यूशन, डस्ट, मोल्ड और पोलन, ओके। केमिकल पार्टिकल्स सच एज सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रस ऑक्साइड कैन आल्सो कॉज कंसर्न्स, ओके। ये भी कुछ फैक्टर्स होते हैं। एसी इनहिबिटर सच एज इनाल्फ्रिल, वासोटेक्स एंड डिसनोप्रिल are the prescription drugs that treats variety of conditions including high blood pressures, whooping cough, collapsed lungs, lung cancer, heart failure,
इडियोपैथिक पल्मोनरी फाइब्रोसिस, ये बहुत हम डिटेल में जा रहे थोड़ा। ओके, खाली आपको वेट कफ क्या है, ड्राई कफ क्या है, ओके, कुछ कॉमन से रीजंस क्या होते हैं वो भी हमें जाने, वायरल, इन्वायरमेंटल। अभी ये देखिए ड्राई कफ ट्रीटमेंट एंड होम रेमेडीज के। ड्राई कफ को क्या करना है, घर बैठ के हम उसको कैसे इलाज कर सकते हैं। तो ड्राई कफ्स कैन बी डिफिकल्ट टू ट्रीट, पहली बात थोड़ा डिफिकल्ट होता है। वंस योर एयरवेज बिकम ओवरली सेंसिटिव, एयरवेज जो होती है बहुत ही सेंसिटिव होती है। देयर आर इजीली इरिटेड बाय कफिंग, और वो कफ के लिए इरिटेट करते हैं बाय क्रिएटिंग अ विस्कस साइकिल। तो देयर आर फ्यू थिंग्स यू कैन डू फॉर द रिलीफ रिगार्डिंग ऑफ व्हाट्स कॉजिंग योर कफ। ओके, क्या कर सकते हैं, sucking on throat lozenges to the moisturize and smooth irritant throat issue। थ्रोट को क्या करते हैं, थ्रोट को नॉर्मल करने के लिए लोजेंजेस, स्ट्रेप्टोफिल्स जो कुछ भी है वो उस सबसे लेते हैं। टेकिंग ओटीसी कफ सप्रेसेंस जैसे हमने बोला। उसके बाद सच एज डेक्स्ट्रोमॉर्फिन, मिथोर्फन, ओके, टू सप्रेस योर कफ रिफ्लेक्स एंड एडिंग हनी भी लेते हैं दूध हॉट ड्रिंक में डाल के। ओके, हाउ टू प्रिवेंट ड्राई कफ। उसके बाद कुछ ये तो हुआ अभी ड्राई और वेट। ड्राई के लिए देखेंगे और वेट के लिए भी देखेंगे कि कौन से हम यूज़ करते मेडिसिन्स। अब डायरेक्ट हम बाहर आ जाते थोड़े, आपको पता चला होगी ड्राई कफ और वेट कफ में क्या है डिफरेंस है। उसका हम ट्रीटमेंट देती है और उसके ऊपर मेडिसिन, ड्राई कफ मेडिसिन। अभी देखिए ड्राई कफ मेडिसिन डाल दिए, चलिए तो इमेज डायरेक्ट ये भी लिख सकते हैं आप। देखिए बेनाड्रिल DR, ओके, ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। कॉप्सिल्स है, कॉफलेट है, SF, ओके। इसमें कंटेंट क्या, पहले हम कंटेंट से देख लेंगे। ड्राई के लिए कौन से, देखो हमेशा डेक्स्ट्रोमॉर्फिन और डेक्स्ट्रोमेथोर्फन, ओके, फिनाइलहेड्रामाइन HCl, क्लोरोफेनारामाइन और मैलेट सिरप, ओके। ये डेक्स्ट्रोमेथोर्फन अगर आपने देख लिया तो इसका समझने का कि ये ड्राई के लिए यूज़ किया जाता है, याद रखिए एकदम सिंपल सा है, डी से ड्राई। टर्बुलेंट, अगर उसमें किसी में टर्बुलेंट सल्फेट है, टर्बुलेंट सल्फेट, तो उसका कहने का मतलब है कि वो हम वेट में यूज़ करते हैं, याद रखिए ये कंटेन है, इसे लिखते भी हैं यहाँ पर ड्राई कफ। ये ड्राई कफ सिरप कॉप्सिल्स लगाए, ऐसे बहुत सारी इधर की। देखिए इसमें देखिए आपको तो रेक्सकॉफ DX जो है, DX यानी कि ड्राई कफ दर्शाता है। डेक्स्ट्रोमॉर्फिन, हाइड्रोक्रोमाइड, क्लोरोफेनारामाइन, मैलेट सिरप, ये जो डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन बोले तो क्या है, ड्राई कफ के लिए। अब ये दूसरा भी क्या है, ग्लेनमार्क का एलेक्स बोल के है, ओके, एलेक्स डेक्स्ट्रोमॉर्फिन, ये भी ड्राई कफ के लिए। अब ये TUSQ-X है ना, TUSQ-X, ये देखिए टर्बुलेंट सल्फेट एक्सपेरोड है, ये देखिए ये वेट कप के लिए। टर्बुलेंट सल्फेट, अम्ब्रोक्सिल, HCl। टर्बुलेंट सल्फेट अगर आया तो इसका मतलब समझने का कि ये वेट कप के लिए। देखो लियोसाल्बिटोमोल, एस्कोरिलेस, ओके, ये भी क्या वेट कप के लिए। एस्कोरिलेस ये बहुत ज़्यादा लो डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन वाला एक ड्रग है, ओके, याद रखिए। अब ब्रोजेडेक्स, ये भी क्या वेट कप के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और सल्बुटल वाला सल्फेट हस्तालिन, ये भी वेट कप के लिए, याद रखिए। ये कुछ एग्जाम्पल थे बेस्ट कप सिरप के, ओके। तो आप जाके मेडिकल पे आराम से देख सकते हैं।
चाहे तो एक वीडियो हम चलाएंगे, वो भी आप देखिए। क्या बोलते हैं, सॉरी शायद ये वीडियो नहीं है, क्यों दिया, कोई बात नहीं, चलो ठीक है। तो आपको समझ में आएगा, ये वीडियो के देखते एक बार। नहीं, वीडियो नहीं है। ओके, ये कुछ बेस सिर्फ थे जो कि वेट और ड्राई, आप दोनों को मैंने समझा दिया। तो आप आराम से टर्बुलेंट सल्फेट अगर है, टर्बुलेंट सल्फेट तो वेट कप के लिए, और डेक्स्ट्रोमेथोमॉर्फिन है, डी से डेक्स्ट्रोमेथोमॉर्फिन, अगर वो दिख जाए आपको कंटेंट, तो समझने का कि ड्राई कफ है, याद रखिए। फिर भी आपको एक वीडियो दिखाता हूँ जिससे आपको और समझ में आएगा। ग्रिलेंटस के लिए भी है, देखिए ग्रिलेंटस भी बहुत सारे, ग्रिलेंटस का भी बहुत नाम अच्छा है। ओके, ग्रिलेंटस में 2-3 प्रकार की मिल जाएगी सिर्फ, वो भी चाहिए तो आप ले सकते हैं। ओके, तो बहुत सारे हैं, उसमें से कुछ ब्रांडेड भी है, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी ये बोला है, कुछ ब्रांड है, कुछ जेनरिक भी है। जेनरिक आपको थोड़ा सस्ता भी मिल सकता है, चाहे तो भी आप ट्राई कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों, आज आपको ड्राई कप क्या होता है, वेट कप क्या होता है, उसमें दोनों में डिफरेंस क्या है, उससे कुछ एग्जांपल भी मैंने आपको शेयर किया है, वो एग्जांपल भी आपको समझ में आया होगी। वीडियो थोड़ा लंबा है लेकिन समझना बहुत ज़रूरी है। तो आराम से आप अगर ड्राई कप हुए तो मेडिकल वाले को क्या बोलोगे, डेक्स्ट्रोमेथोमॉर्फिन जो है वो कंटेंट वाला हम लेंगे, याद रखिए। और वेट होगा तो क्या है, टर्बुलानिन सल्फेट। ओके, ये याद रहना चाहिए। और दूसरा इंडिकेशन क्या है, अगर ड्राई कप का अगर होगा तो उसमें DX लिखा होगा। ओके, और वेट कप का LS होगा, लियोसॉर्बिटल बॉल। ओके, और अलग अलग LS यानी कि वेट, और DX यानी कि ड्राई, ये भी आप याद रख सकते हैं, याद रखिए। तो फ्रेंड्स, ये जो वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, हेल्थ अच्छा मेंटेन कीजिए। तब तक के लिए बाय, ऐसी नई वीडियो के साथ आएंगे। बाय बाय, टेक केयर।